हेलो गाइस, मैं ये लास्ट बार करने जा रही हूँ स्नीजिंग चैलेंज। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। इट्स मी सोना सुब्बा। आप सबका मेरे चैनल पे वेलकम है। तो गाइस, आप लोग का इंतज़ार खत्म हो गया है और मैं फिर एक बार आ गई हूँ स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 4 करने के लिए। और बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा था कि साड़ी पे स्नीजिंग करने के लिए। तो जी हाँ गाइस, देख सकते हैं मेरे साड़ी लोग। तो गाइस, बिना कुछ डिले किए हुए आज हम लोग करते हैं स्नीजिंग चैलेंज। तो चलिए चलते हैं। और एक बात भी मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ, वो मैं आपसे बाद में कहूँगी, थोड़ी देर में कहूँगी। तो कीप वॉचिंग। हेलो गाइस, आई एम बैक। मैं फिर एक बार आ गई हूँ और स्नीजिंग चैलेंज करने के लिए रेडी हूँ। तो गाइस, ये मेरा स्नीजिंग चैलेंज 4 है और ये मेरा लास्ट है। तो गाइस, मैं ये लास्ट बार करने जा रही हूँ स्नीजिंग चैलेंज। उसके बाद प्लीज़ मुझे कोई भी रिक्वेस्ट मत कीजिएगा। और ये स्पेशली मुझे साड़ी पे बोला गया था कि स्नीजिंग चैलेंज करने के लिए। तो गाइस, आई एम रेडी। मैं आ गई हूँ इस साड़ी पे। तो ये मेरा पल्लू भी है। तो मैं अब इसको ऐसे करके बांध ताकि मुझे स्नीजिंग करने में थोड़ा इजी हो जाए। तो गाइस, मैं रेडी हो गई हूँ। तो गाइस, मेरा स्नीजिंग चैलेंज ये लास्ट है, क्योंकि मैं कभी सोची नहीं थी कि मैं स्नीजिंग चैलेंज भी करूँगी। तो ऐसे फन में मैंने स्नीजिंग चैलेंज किया था और उसमें बहुत सारे व्यूज़ आ गए थे। मेरा स्नीजिंग चैलेंज 1 2 3 मिनिमम 1K है गाइस। मिनिमम बहुत ज़्यादा ही मुझे प्यार मिलता है स्नीजिंग चैलेंज पे। कोई भी सब्सक्राइब नहीं करता है गाइस। ऐसे में डीमोटिवेट हो जाती हूँ, क्योंकि स्नीजिंग चैलेंज करना इजी नहीं है। और इतना मैंने बनाया फिर भी कोई आप लोग का प्यार भी नहीं आ रहा है मुझे। व्यूज़ तो बहुत ही ज़्यादा हो जाते हैं स्नीजिंग चैलेंज पे, लेकिन कोई भी सब्सक्राइब नहीं करता है गाइस। इससे मैं डीमोटिवेट हो जाती हूँ गाइस। सब आप लोग बस देखते हो और सब्सक्राइब नहीं करते हो, मुझे सपोर्ट भी नहीं करते हो, मोटिवेट भी नहीं करते हो। इसलिए मैं ऑटोमेटिक में डीमोटिवेट हो जाती हूँ। ऐसे मुझे भी ख़राब लगता है गाइस, क्योंकि मैं आप लोग के लिए ही बनाती हूँ, एंटरटेन के लिए। लेकिन मेरा कोई पर्पस नहीं है, मैं जस्ट ब्लॉग बनाती हूँ। चैलेंजेस होता है, ये नहीं है कि स्नीजिंग चैलेंज ही मेरा कंटेंट है, वैसा नहीं है गाइस। तो बहुत हुआ बातें। तो ये मेरा लास्ट स्नीजिंग चैलेंज है, 4 है ये। तो बहुत सारे ने मुझे कहा था कि साड़ी पहन के मैं स्नीजिंग चैलेंज करूँ। तो गाइस, मैं आ गई हूँ स्नीजिंग चैलेंज की, क्योंकि मुझे बुरा अच्छा भी नहीं लगता है कि आप लोग का रिक्वेस्ट हो और मैं नहीं कर पाऊँ। मुझे अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं आज करने जा रही हूँ फाइनली स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 4। और बहुत सारे ने मुझे बहुत पहले से ही मैसेज कर रखा था कि स्नीजिंग चैलेंज बनाओ, साड़ी पहन बनाओ, भूल गई क्या, ऐसा मैं सब कमेंट देखती हूँ गाइस। लेकिन एक ऐसा होता है ना कि हाउस वाइफ हूँ, तो कभी बेबी बीमार हो जाता है, कभी मैं बीमार हो जाती हूँ, कभी कोई गेस्ट आ जाता है। अभी रेनी सीजन चल रहा है, तो रेनी सीजन के चलते लाइट ही नहीं होता है। कभी 2-3 दिन आप लोग मेरा बेबी का बर्थडे में भी देखे होंगे कि बहुत सारा लाइट कभी आ रहा है कभी जा रहा है। सुबह से ही इवनिंग तक ही ऐसा हो गया गाइस। रात में भी ऐसा हुआ था। तो कभी कभी ऐसा होता है, कभी कभी अब मैं फ़ोन से शूट करती हूँ, तो कभी कभी होता है कि मेरा स्टोरेज प्रॉब्लम हो जाता है, तो कोई ना कोई शापा हो जाता है। तो इसलिए मैं लेट से बनाई हूँ स्नीजिंग चैलेंज, तो आप लोग माइंड मत कीजिएगा। तो जी हाँ गाइस, आप लोग का वीडियो आ गया है और ये मेरा लास्ट चैलेंज है। इस स्नीजिंग चैलेंज में मेरा ये लास्ट चैलेंज है, इसके बाद मैं नहीं करूँगी। अगर आप लोग मुझे प्यार दोगे, अगर आप लोग मुझे प्यार दोगे और जैसे जैसे मैं मोटिवेट होते जाऊँ, तो मैं फ्यूचर में बना सकती हूँ स्नीजिंग चैलेंज आप लोग के लिए। लेकिन अभी के लिए बस स्टॉप कर रही हूँ मैं। तो प्लीज़ आप लोग मुझे कृपया करके मुझे स्नीजिंग चैलेंज के लिए रिक्वेस्ट मत कीजिएगा गाइस, क्योंकि बहुत सारे हैं कुछ लोग जो मेरा पूरा वेट करते हैं स्नीजिंग चैलेंज का, उनको मैं माफ़ी मांगती हूँ। तो गाइस, अब मैं स्नीजिंग चैलेंज करती हूँ। स्नीजिंग चैलेंज मेरा वही लास्ट है
मेरा फेवरेट वाला स्टिचिंग चैलेंज करने जा रही हूँ, वो है पेपर का, क्योंकि पेपर से मेरा होता है और दूसरा से मेरा नहीं होता है, तो मैं पेपर से बनाऊंगी और स्टिचिंग करूंगी। और आप लोग का बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट था कि मैं साड़ी में स्टिचिंग करूं, तो आप लोग मुझे बताइएगा कि मैं साड़ी में कैसे दिख रही हूँ, क्योंकि मैं साड़ी बहुत ही ज़्यादा कम पहनती हूँ, मैं उतना ज़्यादा नहीं पहनती हूँ, मेरे पास कलेक्शन भी नहीं है क्योंकि मैं नहीं पहनती हूँ, लेकिन आप लोग का चलते ही मैंने स्टिचिंग चैलेंज साड़ी में किया है। तो चलिए गाइस चलते और स्टिचिंग करते हैं। तो ये मेरा हथियार रहा और अब मैं कैमरा को जूम करूंगी और स्टिचिंग करते हैं। लेट्स गो। तो गाइस ये मेरा आधा मुंह दिख रहा है और मैं इसको अब यहाँ पे लगाऊंगी, तो देख सकते हैं। मेरा बेबी पीछे बैकग्राउंड में पीछे खेल रहा है गाइस और हल्ला कर रहा है, अश्विन और मेरा बेबी, तो प्लीज़ माइंड मत कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा हल्ला करता है दोनों मिलके, तो प्लीज़ आप लोग माइंड मत कीजिएगा और मुझ पे फोकस कीजिएगा। भगवान, मैं भूत हो जाऊंगी गाइस, भूतनी बनूंगी। मेरी नोज ब्लोइंग हो गया गाइस, देख सकते हैं।
तो गाइस मेरा नोज ब्लोइंग हो रहा है, तो पहले ऐसा नेटा निकालना पड़ेगा। इसकी बात करते हैं। A few inches later. तो गाइस मैंने नया लिया है क्योंकि उससे नहीं हो रहा था, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट था वो पेपर। तो गाइस एक टिप्स है इस स्टिचिंग का कि सॉफ्ट से नहीं होता है, ऐसा कड़ा कड़ा चाहिए होता है, हार्ड हार्ड चाहिए होता है। तो चलिए गाइस फिर स्टार्ट करते हैं स्टिचिंग चैलेंज। मेरा गला बैठ गया है, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। आ ही नहीं रहा है गाइस, आज क्या हो गया? मुझे पता नहीं खांसी क्यों आ रही है गाइस, खांसी भी आ रही है, छींक भी आ रही है। क्या कर मेरा पूरा नाक जम गया है। तो गाइस अब लास्ट करते हैं इसमें, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो अब
जो आया आया, नहीं आया नहीं आया। तो आज लास्ट करेंगे गाइस। तो गाइस चलो अब लास्ट करते हैं। हाँ Oh my god. तो गाइस मेरा स्नीजिंग चैलेंज समाप्त हो गया है। बस अब इससे ज़्यादा नहीं हो पाएगा। तो गाइस चले चलते हैं, बाय बाय।